Good morning, class. I hope so you all are good. Okay, in last classes we covered the chapter how things react with one another. Also we discussed the exercise of this chapter how things react with one another. Today I am going to start a new chapter, that is motion and time. The new chapter, that is motion and time. Anjali, firstly, what is motion? Anjali, what is motion? What do you understand by term motion? Motion is change in position with respect to time. Change in position of any substance or any object with respect to time. With respect to time. Suppose now I am here. After few seconds, if I start walking, again I come back. That is motion, meaning I change my position with respect to the time. Is the change in the position of an object? Object is any object. And the motion meaning is a changing position of an object with the time. Meaning any object change its position from one place to another place with respect to time. We call that motion. Okay, Rajit. Motion along a straight line, meaning in sixth class we done the chapter motion also. Types of motion. First is rectilinear motion. Second is motion of a pendulum, that is periodic motion. And the third is circular motion. Rectilinear motion meaning as a motion along a straight line, or you can say like motion around a road, a bus moving around a road, a bus moving on a road, a car moving on a road, that is rectilinear motion. For example, motion of a car on a straight road. The second thing is periodic motion. That is periodic motion meaning motion of a pendulum. This is the motion of a pendulum, that is periodic motion. Next, circular motion meaning in circle. If something revolving in a circle. The motion of the earth around the sun is circular motion. Okay. We don't need to study the types of motion in detail because we studied these types in 6th class. Okay. Haan ji, kaise next. Motion to clear hai na, what is motion? Motion is change of position of any object with respect to the time. Now the second term that we have to clear, speed. So what is speed? Speed kya hota hai? Speed is distance covered by an object in a time, is in a specific time, or you can say in a unit time, is called speed of object. With what speed any object cover distance? डिस्टेंस मीनिंग क्या होता है? जैसे एक प्लेस से सेकंड प्लेस वो जो कवर किया है टोटल क्या है, वो कितना है, उसे हम क्या बोल रहे हैं? डिस्टेंस. ठीक है, उसे हम क्या बोल रहे हैं? डिस्टेंस. तो जो डिस्टेंस है, द डिस्टेंस कवर्ड बाय एन ऑब्जेक्ट. मान लो हमारे पास एक गाड़ी है. ठीक है, एक पॉइंट से उसने कहाँ तक डिस्टेंस कवर किया? बी. जब पूरे का पूरा डिस्टेंस है तो अब स्पीड हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? डिस्टेंस डिवाइडेड बाय यूनिट टाइम. सपोज उन्होंने देखा है 3 किलोमीटर कवर किया है इन 1 मीनिंग 3/1. क्लियर है? स्पीड क्या है? द डिस्टेंस कवर्ड बाय एन ऑब्जेक्ट इन अ यूनिट टाइम इज कॉल्ड स्पीड ऑफ द ऑब्जेक्ट. एग्जांपल, इफ अ कार कवर द डिस्टेंस ऑफ 100 किलोमीटर. देखिए, डिस्टेंस किलोमीटर में हम कब ले रहे हैं? जब क्या है, कोई भी आप जैसे एक जगह से दूसरी जगह जाकर के डिस्टेंस कवर कर रहे हो तो वी ऑलवेज टेक दैट इन किलोमीटर. ओके, इन 1 आवर एंड अ बस कवर द डिस्टेंस ऑफ 50 किलोमीटर इन 1 आवर. देखिए, एक गाड़ी थी जिसने क्या है, डिस्टेंस क्या है, 100 किलोमीटर कवर किया इन 1 आवर. सेकेंड, बस थी हमारे पास जिसने क्या है, 50 किलोमीटर क्या है, कवर किए इन 1 आवर. द स्पीड ऑफ द कार इज मोर देन द स्पीड ऑफ बस. क्लियर है ना? द कार कवर 100 किलोमीटर. सेम आर, कार कवर 100 किलोमीटर बट द बस कवर ओनली 50 किलोमीटर. तो किसकी स्पीड ज्यादा होगी? कार की. सिंस द स्पीड ऑफ मोस्ट ऑब्जेक्ट्स आर नॉट कांस्टेंट. देखिए रजे, जो स्पीड है वो कभी कांस्टेंट नहीं होती. आप अपनी ही गाड़ी के एग्जांपल ले लो. आप कहीं पे जा रहे हो, क्या आप एक ही स्पीड से जा रहे हो? कहीं पे स्पीड कम रखते हो, कहीं पे ज़्यादा रखते हो. तो स्पीड क्या है? वेरिएबल होती है. जब भी हम क्या है, डिस्टेंस क्या है, कवर कर रहे हैं. ओके, तो द स्पीड इज द एवरेज स्पीड. तो हम
को रिलीज किया है हम बताते हैं. सपोज जैसे मैंने अभी कहा कि कार कवर्स 100 किलोमीटर इन 1 आवर. जैसे ये तो है नहीं है कि उसकी पूरी की पूरी हर एक टाइम स्पीड सेम थी, ये जस्ट एक एवरेज स्पीड होती है. अब एवरेज स्पीड क्या होती है, जो हमारे पास क्या है, टोटल डिस्टेंस कवर हुआ होता है डिवाइडेड बाई टाइम. स्पीड को कैसे कैलकुलेट करते हैं, टोटल डिस्टेंस कवर डिवाइडेड बाई टाइम टेकन. अब कितना पहले तो कितना डिस्टेंस कवर किया, 2 किलोमीटर, 3 किलोमीटर, 4 किलोमीटर, 5 किलोमीटर, ओके कितने टाइम में किया, 5 सेकंड्स में किया, 1 मिनट में किया, 2 मिनट में किया, मीनिंग टोटल डिस्टेंस कवर्ड बाय टाइम टेकर. ओके दिस इज द फॉर्मूला टू कैलकुलेट द स्पीड. द नेक्स्ट आर दैट देयर आर टू टाइप्स ऑफ मोशंस, वन इज यूनिफॉर्म एंड द सेकेंड वन इज नॉन यूनिफॉर्म. फर्स्टली यूनिफॉर्म, इफ द स्पीड ऑफ एन ऑब्जेक्ट इज कॉन्स्टेंट. मैंने पहले क्या बोला था, स्पीड कॉन्स्टेंट नहीं होती, बट इफ द स्पीड ऑफ एनी ऑब्जेक्ट इज कॉन्स्टेंट इट इज सेड टू बी यूनिफॉर्म मोशन. इसकी एक एग्जाम्पल ले रहे हैं, सपोज एक कार ने ए से बी पॉइंट तक डिस्टेंस कवर किया, मान लो दिस इज 2 किलोमीटर इन 2 मिनट्स. सेकेंड क्या है, सेम 2 किलोमीटर अगेन इन 2 मिनट्स, 2 किलोमीटर अगेन इन 2 मिनट्स, मीनिंग ऑलवेज स्पीड इज कॉन्स्टेंट. वी कॉल दिस टाइप ऑफ मोशन यूनिफॉर्म मोशन. नॉर एज ए नॉन यूनिफॉर्म मोशन, मीनिंग इफ द स्पीड ऑफ एन ऑब्जेक्ट की चेंजिंग, अगर स्पीड क्या है वो चेंज हो रही है, वी कॉल इट नॉन यूनिफॉर्म मोशन. नॉ एनी एग्जाम्पल, एग्जाम्पल इफ अ कार कवर्स 2 किलोमीटर इन फर्स्ट 2 मिनट एंड ऑनली 1.5 किलोमीटर इन सेकेंड 2 मिनट्स एंड 1 किलोमीटर इन थर्ड 2 मिनट एंड द नेक्स्ट मे बी 3.5 किलोमीटर, मीनिंग द स्पीड इज नॉट सेम, स्पीड क्या हो रही है, चेंज हो रही है, दैट टाइप ऑफ मोशन इज नॉन यूनिफॉर्म मोशन. ओके यूनिफॉर्म मीनिंग स्पीड इज ऑलवेज कॉन्स्टेंट, नॉन यूनिफॉर्म मोशन इज मीनिंग स्पीड ऑलवेज क्या है, जो कॉन्स्टेंट नहीं होगी आपकी. हाँ जी, नेक्स्ट इज मेजरमेंट ऑफ टाइम. अब यू वेक अप इन मॉर्निंग, यू टेक योर ब्रेकफास्ट है ना, रेडी फॉर स्कूल, मे बी योर टाइम टेबल इज फिक्स्ड फॉर प्लेइंग, फॉर स्टडी, एंड यू कैन से फॉर एवरीथिंग. फॉर व्हाट, बट यू नीड फिक्सेशन ऑफ टाइम ना, वी मेजर टाइम, ये जे आधा घंटा स्टडी के लिए है इस सब्जेक्ट की, जे आधा घंटा डिनर के लिए है, जे आधा घंटा मेरा खेलने के लिए है, जे क्या है फैमिली के साथ स्पेंड करने के लिए, ऑल ओवर द मेजरमेंट्स ऑफ टाइम. मीनिंग आप क्या है, टाइम को क्या है, जो मेजर करके ही क्या है, जो अपने पूरे का पूरा जो टाइम टेबल क्या है फिक्स कर रहे हैं. बट हाउ यू मेजर द टाइम, मोस्टली द टाइम इज मेजर्ड बाय यूजिंग क्लॉक और यू कैन से वॉच. मोस्टली आप लोग कैसे, बहुत बच्चे फ़ोन भी यूज़ करते होंगे आप जो टाइम को देखने के लिए. ओके तो क्या है, मोस्टली टाइम इज मेजर्ड बाय यूजिंग क्लॉक वॉच, और क्लॉक एंड वॉच इज मेक यूज ऑफ पीरियोडिक मोशन. अब जैसे पीरियोडिक मोशन, जैसे 6th क्लास में भी किया था, फिर भी थोड़ा सा रिपीट कर देती हूँ. पीरियोडिक मोशन क्या होता है, जैसे जो आप टाइम चेक कर रहे हैं ना किसी भी वॉच पे, तो जो बात वॉच है इसका ओवरऑल जो मोशन है वो क्या है, अगेन एंड अगेन आफ्टर फिक्स इंटरवल ऑफ टाइम क्या है, रिपीट हो रहा है. ठीक है, आफ्टर फिक्स इंटरवल देखो 1 आवर के बाद ही स्पेशली वो रिपीट होगा. ठीक है, या तो अगर आप हाफ चेक करना चाहते हो तो हाफ एन आवर के बाद ही वो क्या है, रिपीट होगा. मीनिंग द मोशन रिपीटेड आफ्टर अ फिक्स इंटरवल ऑफ टाइम, वी कॉल दैट पीरियोडिक मोशन. ओके ना, सो इफ एनी टाइप ऑफ क्लॉक वॉच, एनीथिंग यू कैन से डिजिटल क्लॉक है ना, यू कैन यूज फॉर मेजरिंग द टाइम. ओके अभी पेंडुलम की पहले थोड़ी सी बात हुई थी, इसे थोड़ा सा एक्सप्लेन कर लिया. फर्स्टली दिस इज सिंपल पेंडुलम. पेंडुलम क्या होता है, अगर सिंपल लैंग्वेज में कहूँ तो नेम बड़ा है, वैसे कुछ नहीं है. तो एक क्या है, थ्रेड होता है जिसके नीचे क्या है, एक मेटल की बॉल नहीं बोलना आप, मैं आपको एक्सप्लेन करने के लिए बोल रही हूँ, जिसके नीचे हम क्या एक मेटल बॉल यूज करते हैं, डेट इज वो BOV, डेट इज वो. ठीक है, वो एंड थ्रेड, और उसे एक स्टैंड के साथ क्या है, हम क्या है मतलब टाइप कर देते हैं फर्दर यूज़ करने के लिए, आप एक्सपेरिमेंट करने के लिए ऐसे यूज़ करते हैं. सिंपल पेंडुलम क्या है, एक थ्रेड के साथ क्या है, एक मेटल बॉल दैट इज वॉव क्या है, अटैच होती है. ओके जैसे नाउ व्हाट इज द फंक्शन ऑफ दिस सिंपल पेंडुलम. ओके अगर इसमें 3 पोजीशंस होती हैं,
फर्स्टली क्या है, बिल्कुल सेंटर पोजीशन। जो बिल्कुल सेंटर वाली पोजीशन होगी, मीनिंग मेरे हाथ में मान लो थ्रेड और पेंडुलम है, मतलब सिंपल पेंडुलम है, थ्रेड और बॉब है, जहाँ पे वो क्या है स्टेग्नेट हो रहा है, जहाँ पे क्या है वो रेस्ट पे है, डेट इज सेंट्रल पोजीशन। इस पोजीशन को हम नेम देते हैं मीन पोजीशन। क्या नेम देते हैं? मीन पोजीशन। जो सेंटर वाली पोजीशन होती है वो क्या होती है, हमारे पास मीन पोजीशन होती है। दिस इज मीन पोजीशन। जो ए बी, ए बी क्या होता है रहते, सपोज आपके हाथ में वो पेंडुलम है, जैसे ही हम उसे रोटेट करते हैं ना, तो वो क्या है इस साइड भी आता है, मीनिंग ए पॉइंट, फिर से क्या वापस जाता है बी पॉइंट, फिर से क्या रिटर्न होकर ओ पॉइंट पे आता है। अब जो ए एंड बी है, मीनिंग लेफ्ट साइड एंड राइट साइड, उसकी मूवमेंट है ना, मोशन है, डेट इज एक्सट्रीम पोजिशन। सेंट्रल पोजिशन मीनिंग मेन पोजिशन, ए एंड बी मीनिंग एक्सट्रीम पोजिशन। सिंपल पेंडुलम एज अ स्मॉल मेटेलिक, पहले ही आपको मैंने एक्सप्लेन कर दिया, सिर्फ फील कर रही हूँ, मेटेलिक बॉब सस्पेंडेड फ्रॉम अ स्टैंड और वाया थ्रेड, थ्रेड को यूज करिए, एक मेटल बॉल जिसे हम क्या बोल रहे हैं बॉब, वी यूज फॉर द सिंपल पेंडुलम। इफ द बॉब इज टेकन टू वन साइड एंड रिलीज, इफ द बॉब इज टेकन फ्रॉम द वन साइड, एक साइड से हमने ली एंड रिलीज, और उसे फ्रीली क्या है रिलीज कर दिया, इट मूव्स टू एंड फ्रो। रहते टू एंड फ्रो मोशन कौन सा होता है, जो मोशन क्या है ऐसे एक साइड से सेकेंड मीनिंग हाफ फिर से रिटर्न हो रहा है, फिर से मीनिंग दैट इज टू एंड फ्रो मोशन। द टू एंड फ्रो मोशन ऑफ द सिंपल पेंडुलम इज कॉल्ड पीरियोडिक मोशन, और यू कैन से ऑसिलेटरी मोशन। जो जो टू एंड फ्रो मीनिंग जहाँ आप कह सकते हैं बैक एंड फोर्थ मोशन इज कॉल्ड ऑसिलेटरी मोशन, और यू कैन से पीरियोडिक मोशन। ओके, रहते सिंपल पेंडुलम। उसके बाद जो इसकी पोजीशन रहती है, आपको इस साइड दिखाई गई थी, व्हेन द बो मूव्स फ्रॉम द मीन पोजीशन, रहते बो इज सेंट्रल पोजीशन और यू कैन से मीन पोजीशन, व्हेन बो मूव्स फ्रॉम द ओ और यू कैन से मीन पोजीशन टू द फर्स्ट एक्सट्रीम पोजीशन डेट इज ए, एंड फ्रॉम द ए इट गोज टू बी मीनिंग सेकेंड एक्सट्रीम पोजिशन, अगेन फ्रॉम द बी इट गोज टू गोज बैक टू द ओ मीनिंग मीन पोजिशन। दिस ऑल मूवमेंट इज नॉन एज वन ऑसिलेशन। जैसे अब यूनिट्स होते हैं, जैसे हम टाइम कहते हैं, तो इस जो मोशन को मेजर, जो सिंपल पेंडुलम को मेजर करने के लिए क्या है, जो उसकी मूवमेंट को हम मेजर करते हैं, वी कॉल इट वन ऑसिलेशन। तो वन ऑसिलेशन क्या होती है, फर्स्टली वो स्टार्ट फ्रॉम द सेंट्रल पोजिशन टू ए एक्सट्रीम पोजिशन, एंड फ्रॉम ए टू बी एक्सट्रीम पोजिशन, एंड फ्रॉम बी टू बैक ऑन द मेन पोजिशन, वी कॉल इट वन कंप्लीट ऑसिलेशन। ओके, टाइम पीरियड और डेफिनेशन ऑफ द टाइम पीरियड, द टाइम टेकन बाय द पेंडुलम टू कंप्लीट वन ऑसिलेशन इज सेड टू बी द इट्स टाइम पीरियड। अब जो सिंपल पेंडुलम है, इसका टाइम पीरियड हम किसे कहते हैं, द टाइम टेकन बाय द पेंडुलम टू कंप्लीट द वन ऑसिलेशन, मीनिंग ए पूरी ऑसिलेशन, ओ टू ए, ए टू बी एंड बी टू अगेन ओ, वी कॉल इट इट्स टाइम पीरियड। हाउ मच टाइम इट टेकन, यू कैन मेजर दिस टाइम ऑन द स्टॉप वॉच। मान लो आपके पास सिंपल पेंडुलम है ना, आपने क्या उसे जो फ्री छोड़ दिया, तो जो आप उसकी मेजरमेंट करोगे टाइम की, तो स्टॉप वॉच लगा कर आप कर सकते हो कि कितने टाइम में उसकी जो वन ऑसिलेशन है वो क्या है कंप्लीट हो जाती है। दैट इज द टाइम पीरियड ऑफ द सिंपल पेंडुलम। नेक्स्ट यूनिट, यूनिट्स ऑफ टाइम एंड स्पीड। नाउ व्हाट आर द बेसिक यूनिट्स ऑफ टाइम, सेकंड्स। द लार्जर यूनिट्स ऑफ टाइम आर मिनट्स, और यू कैन से सभी यूज करते हो ना, 1 आवर, 2 आवर, 10 मिनट, 15 मिनट, और द बेसिक यूनिट दैट इज सेकंड। नाउ द यूनिट, द बेसिक यूनिट ऑफ स्पीड इज मीटर पर सेकंड। वैसे हम मोस्टली किस में मेजर करते हैं, मीटर पर सेकंड, और यू कैन से स्टैंडर्डाइज यूनिट क्या होती है, मीटर पर सेकंड। बट जो हमारे पास क्या है लार्जर यूनिट होती है, डेट इज किलोमीटर पर आवर। जैसे आप क्या एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं, एक गांव से दूसरे गांव जा रहे हैं, तो कैसे मेजर करते हो, मीटर में तो नहीं करते ना, डिस्टेंस किलोमीटर में करते हो, डेट इज किलोमीटर पर आवर। ओके, कवर्ड बट इज
motion, types of motion, speed, how to calculate speed and measurement of time. Okay. And after that, simple pendulum, or you can say periodic motion. Also, you all understand it. If you face any problem, you can message me and complete your last chapter on the field notebooks. Okay, thank you.